रायपुर में इतनी क्रंची और टेस्टी पानी पूरी शायद ही कहीं और मिलेगी। आज हम आपको खिलाने वाले हैं मेरी फेवरेट प्लेस की पानी पूरी। भाई साहब देखते ही मुंह में पानी आ गया, कितना टेस्टी और क्रंची लग रहा है। और इसका लोकेशन मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा। फर्स्ट बाइट में ही खट्टा मीठा टेस्ट, भाई साहब मजा आ गया। और इनके सूखा गुपचुप का तो बात ही अलग है, देख ही सकते हो कितना टेस्टी है। अगर आप भी पानी पूरी लवर हो तो यहाँ आना तो बनता है। इसका लोकेशन है सड्डू पेट्रोल पंप के सामने, रायपुर।